ये है पाकिस्तान का सबसे ताकतवर भैंसा, जिसको देखकर सभी पाकिस्तानी लोग थर थर कांपते हैं। और यह है भारत का सबसे कमजोर सांड, जिसको गली के कुत्ते भी दौड़ा दौड़ा कर भगाते हैं। एक दिन पाकिस्तान का बलवान भैंसा भारत के भैंसे को एक ही बार में हमेशा के लिए खत्म कर देता है और कहता है, भारत में ऐसा कोई बलवान पैदा नहीं हुआ जो मेरा मुकाबला कर सके। इस बात को सुनकर भारत का कमजोर सांड सुबह उठकर दौड़ लगाता है, भरपूर दूध पीता है और कुछ ही दिनों में एक बलवान बाहुबली सांड बन जाता है। अब यह सांड भारत के लोगों से प्रार्थना करता है, मुझे जिताने के लिए आप लोग लाइक और सब्सक्राइब करें। अब भारत का सांड कुश्ती के मैदान में पाकिस्तान के बलवान भैंसे को अपने हाथों से उठाकर पटक देता है, जिससे उसकी आत्मा पाकिस्तान को चली